point in time, as far as this killer cough syrup story is concerned, the fallout that we are bringing for you, Times Now has confronted MP Minister. Over 20 kids have lost their lives in Madhya Pradesh due to this killer cough syrup. Times Now has confronted Madhya Pradesh Health Minister on the alleged negligence. Take a look at what happened. देखिए, हर लेवल की अलग अलग व्यवस्था रहती। छिंदवाड़ा में जिला स्तर की सुविधाएं उपलब्ध हैं, लेकिन चूंकि नागपुर वहां से पास पड़ता है, इसलिए लोग नागपुर जाना वहां से प्रेफर करते हैं। नहीं, छिंदवाड़ा में होगा तो नागपुर क्यों जाएंगे? भोपाल नहीं, अब एम्स जैसी सुविधा तो सब जगह संभव नहीं है ना, तो एम्स जैसी सुविधा भोपाल में उपलब्ध है, लेकिन उनको भोपाल से की बजाय नागपुर जाना सुलभ रहता है, इसलिए वहां पर जाता है कि जिला स्तर पर और सुविधाएं बढ़ाई जानी चाहिए। इस तरह की महामारी जैसी स्थिति जब बनती है तो फिर ध्यान क्यों आता है? ना, बिल्कुल निश्चित रूप से। देखिए, ये स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए मैं तो कभी ये मानता ही नहीं हूं कि कोई संतुष्टिपूर्ण स्तर पर हम पहुंच चुके हैं। इसमें तो लगातार काम करने की आवश्यकता है। मैं तो यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बार बार आभार व्यक्त इस बात के लिए करता हूं। इतनी डॉक्टरों की इतनी कमी थी, ये कभी पूर्ववर्ती सरकारों ने विचार नहीं किया कि जिस दर से जनसंख्या बढ़ रही उस दर से हमें डॉक्टरों की जरूरत है। 22 बच्चे मर गए, आप आभार व्यक्त कर रहे हैं प्रधानमंत्री का? क्यों? इसलिए कर रहा हूं ना कि पहले की जितने मेडिकल कॉलेज थे, आज प्रधानमंत्री जी ने दुगने कर दिए उनको। उस संख्या में डॉक्टर बना ही नहीं गए। बच्चे बचाए नहीं जा सके। देखिए, अब दोनों प्रश्न अलग अलग है। आपने मुझसे स्वास्थ्य, इन दोनों को मिलाई है। मत स्वास्थ्य व्यवस्थाओं की आप बात कर रहे थे, उसके संदर्भ में मैं बात आपको खराब है मध्य प्रदेश में ना, मैंने उसके संदर्भ में आपको उत्तर दे रहा था। Let's now go across to my colleague Makarand, who is joining us on the phone line for more on this. Makarand, we all heard what this Madhya Pradesh minister had to say. I mean, 22 people, 22 बच्चों की जो है मौत हो गई है इस कफ सिरप के चलते। जो पूरा कफ सिरप की हम स्टोरी कवर कर रहे हैं लगातार, और उसके बाद भी ऐसा लग रहा है कि शायद लेसन्स अभी तक नहीं सीखे गए हैं। जी बिल्कुल, इस पूरे मामले में जांच की बात हो रही है और मंत्री से हम लगातार चर्चा भी कर रहे थे कि किस तरह से ये पूरा मामला संज्ञान में आया है। अभी फिलहाल जब मंत्री जी से हमारी बात हुई तो उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जिस तरह से ये पूरी जांच हुई है उस मामले में उन्होंने कहा कि हम आभार व्यक्त करते हैं प्रधानमंत्री का कि उन्होंने स्वास्थ्य सुविधाओं को बेहतर बना दिया। तो मेरा सवाल उनसे यही था कि 22 बच्चों की मौत हो गई है, आप किस तरह से इस तरह का वक्तव्य दे सकते हैं? हम 22 बच्चों की मौत की जिम्मेदारी तय नहीं कर पा रहे हैं और आप कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी का आभार है इस पूरे मामले में कि स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर हुई हैं। अगर स्वास्थ्य सुविधाएं बेहतर होती तो बच्चों की जान बचाई जा सकती थी। 3 तारीख को पहली मौत होती है, 26 तारीख को पहली बार सैंपलिंग की जाती है। इन 20 दिनों में लगभग 12 बच्चों की मौत हो जाती है और सरकार की कान पे जू नहीं रेंगती। तो जाहिर सी बात है, एक बड़ी लापरवाही है सरकार की तरफ से। इस पर ध्यान देने की जरूरत थी, लेकिन सरकार सोती रही। इस पूरे मामले में अब जांच की बात हो रही है। 22 बच्चों की मौत हो गई, उसके बाद प्रशासन जागा है। अभी मंत्री जी इस पूरे मामले को तमिलनाडु सरकार की गलती बता रहे हैं। ड्रग इंस्पेक्टर को हटाया गया है, सस्पेंड किया गया है, वहां के फार्मासिस्ट पर FIR दर्ज की गई है। हालांकि इस पूरे मामले में कांग्रेस का ये कहना है कि जो दोषी अधिकारी है उनके ऊपर भी FIR दर्ज होनी चाहिए। इस पर जो सरकार है उसका कहना है कि हम जांच कर रहे हैं, जांच के बाद दोषी होगा तो कार्रवाई होगी। केवल पल्ला झाड़ने वाली बात है। अभी फिलहाल जो सख्त कार्रवाई होनी चाहिए वो कब तक होगी ये कहना मुश्किल है, लेकिन जिम्मेदारी अभी तक तय नहीं की गई है। कांग्रेस इस पूरे मामले में लगातार स्वास्थ्य मंत्री के इस्तीफे की मांग भी कर रही है। All right. Thank you very much, Makarand, for the moment, for joining us with your inputs. We'll keep coming back to you for more on this big story. Now, viewers, several states today are on high alert because of the deaths that we have seen being reported in Madhya Pradesh as well as Rajasthan. As far as Madhya Pradesh is concerned, an SIT, a special investigation team, in fact, has been set up to probe the deaths. FIR has been filed against the firm Sreesan Pharma, that is from Tamil Nadu. FIR names doctor who actually prescribed this particular cough syrup, this toxic poisonous cough syrup as well. Talking about Rajasthan, Rajasthan has banned cold riff cough syrup after this entire controversy broke out, after we got reports of deaths
allegedly due to the cough syrup among children. Then, as far as Tamil Nadu is concerned, let's tell you what is that the Tamil Nadu government has done. The probe is currently underway. 39 critical and 325 major violations have been reported. There is a statewide alert to stop the sale and distribution of Coldriff cough syrup. Show cause notice has been sent for license cancellation. Coming to Kerala now. Kerala is another state, viewers, that has banned the sale and distribution of Coldriff cough syrup. Maharashtra also following suit there, banning Coldriff cough syrup in the state of Maharashtra too. And we have seen Uttar Pradesh also taking similar action. No more Coldriff cough syrup will be, sold in the state of UP as well, along with Uttarakhand taking the same decision. So this is how various states, viewers, have in fact reacted as far as this entire Coldriff cough syrup case is concerned, following the controversy, following the deaths that have been reported from two states. We have seen now other states also taking action, and a lot of states like Uttar Pradesh, Maharashtra, Kerala, Uttarakhand, etc. have all now decided to ban the sale of this Coldriff cough syrup that turned deadly. And of course, there is an SIT in fact that has been formed, and we are now getting